पीयूष गोट फार्म पारसमल चावला। आज मैं लाया हूँ सिरोही का लोट, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। देखो आप, प्रेग्नेंट वाली बकरी है, सब 4 दांत 6 दांत में है। ये देखो गुजरी नस्ल में है। ये छोटा बच्चा है, अच्छी क्वालिटी। देखो ओपन में है, प्रेग्नेंट, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी। कोई भी भाई को सिरोही वाली नस्ल चाहिए तो मेरे नंबर पर संपर्क करें। मेरा नंबर है 9828383795। एक बार दोबारा बोलता हूँ मैं, 9828833795। बहुत ही बेस्ट क्वालिटी है, सिरोही नस्ल में, अच्छी क्वालिटी, प्रेग्नेंट वाली। ये देखो बच्चे हैं, ये इसी बकरी के 2 बच्चे हैं, दोनों बकरे हैं। देखो